हेलो गाइस, आज मेरे पास ये एक फटाटा फैन है। ये फटाटा फैन की मोटर है। ये जो है जाम हो जाती है। इसे डायरेक्ट सप्लाई देते हैं तब भन की आवाज़ आती है। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये कैसी आवाज़ आ रही है देखिए। कभी कभी जाम हो जाती है, कभी कभी चलती है। ये देखिए, नहीं घूम रही ना। आपको एक बार और दिखा, ये देखिए नहीं चल रही है। सीरीज में जैसे लगाऊंगा तो क्या करे, देखिए फ्रिज में भी ये गुन की आवाज़ आ रही है। तो आखिरकार कहाँ प्रॉब्लम है, आज हम पूरा आपको ये फर्राटा फैन के आपको बताएंगे। ये देखिए, ये फर्राटा फैन की पूरी मोटर है। 5 पत्ती की पंखे इसमें लगती हैं। आज मैं आपको पूरी डिटेल में समझाऊंगा। चलिए देखते हैं कहाँ पर कमी है। सबसे पहले ये फर्राटा फैन का है, तो इसका सबसे पहले ये वाला भाग हमें खोलना होता है। तो ये हमारे इसमें बड़े बड़े स्क्रू लगे हैं, आपके में छोटे छोटे लगे होंगे। इसके खोल लेना चारों तरफ से, इसकी सहायता से खोल लीजिए। ये देखिए, ये खोला और बड़े ही आराम से खोलना है इसे, ताकि कहीं कोई वायरिंग इशू नहीं हो, कोई वायरिंग टूट न जाए। ये अब ये देखिए, ये इधर ये सब सिस्टम हमारा निकला है। बटन से हो सकता है कि बटन से कनेक्शन रहा हो तो बटन से आपको खोल लेना, झींक नहीं लेना कि ताकि मोटर के अंदर की वायर ना निकल आए। ठीक, तो अब हम पहले इनको यहाँ से कनेक्शन हटा देंगे। टेप हटाना है। देखिए, हमने इस कंडेंसर अलग कर दिया इसका। दोस्तों देखते हैं इसमें क्या कमी है। ये भन की आवाज़ क्यों आ रही है, क्यों जाम पकड़ रहा है। तो कंडेंसर भी ठीक है, सब कुछ सही है। मोटर के भी सारे कनेक्शन बता रहे हैं, लेकिन फिर भी इस फर्राटा फैन में ऐसी क्या प्रॉब्लम है जो भन की आवाज़ आ रही, चल नहीं रहा है। तो सबसे पहले हम इसकी जो है इस मोटर को खोलते हैं, देखते हैं कहाँ पर प्रॉब्लम है, क्यों भन की आवाज़ आ रही है। इसमें जो पीछे जो नट लगे रहते हैं, आपको दिखा दूँ पीछे 1 2 3, एक नहीं लगा इसमें, लेकिन 3 नट लगते हैं इसमें, दिखा दूँ। एक यहाँ पर 3 नट लगते हैं। सबसे पहले इनको खोलना, मैं देखिए खोल दे रहा हूँ। आपको भी ऐसे खोल लेना। सबसे पहले इनको खोल लेना है और ऐसे, मान लीजिए नहीं खोल रहा तो ऐसे इसकी राड में जो है तो हथौड़ी मार। ये देखिए खुल गए, गिर गए अपने आप। अगर आराम से इसे निकालना है, ये जो रूटर जो निकाला जाता है, जिसे ऐसे फंसा रहता है, तो इसे जैसे ऐसे फंसा रहता है तो ध्यान से इसे निकालना, ताकि ये जो यहाँ की तारों में टच ना हो, तो आराम से निकाले, ताकि कोई तार टूटे नहीं। तो आपको जिसे निकालना है ऐसे ध्यान से निकालना है, थोड़ा दिमाग से, ताकि नुकसान ना होने पाए कि आपका नुकसान हो जाए। अगर ये तारें जो टूट गई तो समझ लीजिए कि मोटर भरानी पड़ जाएगी आपको। तो इसलिए आपको भारी पड़ सकता है, जो यदि आप घर पर यदि बना रहे हैं। तो अब देखते हैं कमी कहाँ थी। ये आगे वाला पल्ला है, इसको भी ऐसे ठोकर मार के ऐसे ऐसे बाहर की तरफ ऐसे खोल देना। ये हमारी मोटर एक साइड हो गई। मोटर बिल्कुल सही कनेक्शन उसके बता रहे थे। अब हम देखते हैं क्या कहाँ पर कमी थी। मुझे लगता है वायरिंग जाम है कि नहीं जाम। ये देखिए दोस्तों, वायरिंग बिल्कुल सही चल रही है। आगे की, पीछे वाली देखते हैं। वायरिंग पीछे वाली भी दोस्तों बिल्कुल घूम रही। आपको बता दूं कोई कमी नहीं है। यदि नज़दीक से दिखा दूं, देखना, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा बढ़िया वायरिंग घूम। अब देखते हैं दूसरी कमी। तो इसमें फर्राटा फैन में
देखिए इसको ऐसे लगा करके देखा जाता है, ये जो आगे का पल्ला है, आगे की बेयरिंग है, ये ऐसे, ये ठीक है दोस्तों, हल्का ढीला जा रहा है लेकिन काम चल जाएगा। यदि आपका भी फैन ऐसे ढीला जा रहा है तो आप यदि कपड़ा लगा करके भी इसे जाम कर सकते हैं। इसका ये ढीला जाना नहीं चाहिए, बढ़िया टाइट जाना चाहिए। अगर ढीला जा रहा है तो समझिए पंखा आपको जाम होगा, ये भी कमी है। देखते हैं, बैरिंग तो नहीं ढीली, ऐसे ऐसे यहाँ पर बैरिंग के नीचे कट जाया करता है यहाँ पर, तो बैरिंग ढीली हो जाया करती, तब भी मोटर जाम होती। देखिए आगे की बैरिंग बढ़िया टाइट बैठी है। अब हम पीछे यहाँ एक बैरिंग रख ली है, यहाँ हम देखते हैं बैरिंग ढीली है, बहुत ढीली है। देखिए दोस्तों इसको, ये देखिए ऐसे निकाल आती है, ऐसे लग जाती, ये देखिए फंस गई, ऐसे निकला, ऐसे ना निकलना चाहिए, इसे ठोक करके निकलना चाहिए। ये कमी यही है, देखिए बहुत कटी, ये देखिए हिल रही, देखिए ये देखिए, ये देखिए हिल रही है ना, ये बिल्कुल एकदम टाइट होनी चाहिए। तो आप ऐसे में आप क्या करेंगे, तो आपको उपाय भी बताया जाए, तो आप इसकी बैरिंग निकाल लें। सबसे पहली बात, इसकी बैरिंग आप निकाल लें। बैरिंग निकालने के लिए एक राड ऐसे करके ऐसे में ना निकलेगी, ऐसे ठोक दी जाती है तो बैरिंग निकल जाती है। देखिएगा दोस्तों, ये देखिए कितनी ढीली है, ढीली, ये देखिए आपको दिखा दूँ दोस्तों, ये देखिए ये कितना आराम से निकल आती है। जैसे ये आगे की टाइट है, वैसे ये पीछे की टाइट होनी चाहिए। तो आप टाइट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, ये जो खराद वाले होते हैं जो वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग वाले नहीं, ये खराद मशीन रहती है, वहाँ जो है ये बैरिंग लेकर के जाया जाता है। वो लोग माल धर के इसे यहाँ पर माल धरते हैं वेल्डिंग के द्वारा, फिर खराद मशीन से सफाई करते हैं और सही ठीक कर देते हैं। अगर आपको मान लीजिए खराद मशीन नहीं जाना है, आपके पास समय है, तो फिर क्या करें, उसके लिए आपको दोस्तों छेनी हो, यदि ज़्यादा राड कटी है, यदि हल्का कटी है तो आप ये फाइल रेती जो घरों में आप जानते होंगे, रेती से बताऊँगा, थोड़ी सी रुकिए। छेनी यदि ज़्यादा कटी है तो आप छेनी किसी पत्थर में रख के, ताकि टेपर ना हो। जैसे मान लीजिए ऐसे हथौड़ी में ऐसे यहाँ पर रख के आप छेनी लगा करके ठोक सकते हैं, यानी कट मार सकते हैं, कट बना देंगे। अगर आपके मान लीजिए हल्की कटी है, हमारी हल्की कटी है, काफ़ी कटी है, हल्की नहीं कटी, लेकिन मान लीजिए मेरे पास छेनी नहीं, तो मैं अपनी रेती से, ये जो देखिए ये सॉफ्ट है, यहाँ पर हम ऐसे इसे उठा देंगे। दोस्तों इसमें कट मारने से ये नहीं है, ये बैरिंग ज़्यादा कटी है, अगर ज़्यादा कट गई है तो कट मारने से नहीं आएगी। तो ऐसे में आप क्या करें, जैसे मान लीजिए हमें खराद मशीन नहीं जाना है, तो आप एक सफ़ेद धागा जो होता है, ये ऐसा, ये थोड़ा मोटा टाइप में रहता है, आप देख लीजिए ना ठीक से, इसको आपको जो है इस शाफ्ट में, ये शाफ्ट है, इसे एक साथ पूरा चारों तरफ से ऐसे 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 बढ़िया लपेट लेना है, एक्सेल लपेट देना है। ऐसे लपेटने के बाद आप फेविकोल जो 5 रुपए का दुकान में मिल जाता है, उसे आप ऐसे बढ़िया डाल दें इसे बराबर तरीके से, और फिर आप बैरिंग को बैठा देंगे तो आराम से आपको बढ़िया चल जाएगा। देखिए बैरिंग अब टाइट जा रही है, ये हमने फेविकोल नहीं डाला, ये देखिए वैसे बैठा देंगे, बढ़िया आराम से आपका काम होगा, तो बढ़िया पंखा चलेगा। मैं दावा करता हूँ। अगर आपको कोई दिक्कत आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं तुरंत उसका जवाब दूंगा। नहीं हो तो आप मेरे डायरेक्ट नंबर पर आप फ़ोन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा फ़ोन नंबर है।